हाय दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे मिक्सर ग्राइंडर कैसे रिपेयर किया जाता है और इसमें क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है। आइए सबसे पहले हम इसको सीरीज़ के थ्रू से चेक कर लेते हैं मिक्सर चालू है या नहीं। ये सीरीज़ के 2 वायर हैं। ये 3 पिन टॉप को हम सीरीज़ के दोनों वायर लगा लेते हैं और ये स्विच ऑन ऑफ करके देखते हैं। ये मिक्सर चालू नहीं है, बंद है। ये रिपेयर के लिए हमारे पास आया है। ये देखिए मिक्सर बंद है। ये हमने मिक्सर को चेक किया जैसे सभी लोग करते हैं। तो आइए देखते हैं इसको खोलकर क्या प्रॉब्लम है। इसके बैक साइड में जो कवर है 6 स्क्रू के थ्रू से ये फिट होता है। इसको हम खोल लेते हैं स्क्रू ड्राइवर के थ्रू से और देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम है मिक्सर में। मिक्सर तो बंद है। ये जो एरो के मार्क से हम दिखा रहे हैं ये ओवरलोड ट्रिपर स्विच है। मिक्सर के ऊपर ज़्यादा लोड आ जाने के बाद, मिक्सर ज़्यादा हीट हो जाने के बाद ये स्विच ट्रिप हो जाता है, बंद हो जाता है। मिक्सर की मोटर ठंडी हो जाने के बाद अगर इस स्विच को प्रेस किया जाए तो ये मिक्सर फिर से ऑन हो जाता है। मोटर ठंडी होने के बाद भी अगर ये स्विच ऑन नहीं हो रहा है तो इसे बदल देना पड़ेगा, ये ख़राब हो चुका है। हमने मिक्सर के बैक कवर को खोल दिया है। अब हम इसे चेक करेंगे कि मिक्सर में क्या प्रॉब्लम है। ये देखिए वायर कनेक्ट होते हैं। हमने इसको निकाल कर मिक्सर के बैक कवर को बाजू में रख दिया है। अब हम लोड स्विच को चेक करेंगे सीरीज़ के थ्रू से। ये इसके दोनों टर्मिनल को लगाकर देखते हैं। ये स्विच ख़राब हो चुका है क्योंकि सीरीज़ बल्ब चालू नहीं हो रहा है, इसकी कंटिन्यूटी बंद है। ये स्विच में प्रॉब्लम है, ये स्विच ख़राब हो चुका है। हम इसको नया डालते हैं। ये स्विच के 2 वायर्स होते हैं। हम इसको डायरेक्ट करके चेक करते हैं, देखते हैं मिक्सर चालू है या फिर दूसरा भी और कोई प्रॉब्लम है। तो चलिए हम मिक्सर का जो कॉर्ड वायर है उसको भी सीरीज़ से चेक करते हैं, ये चालू है या फिर ये कॉर्ड वायर भी ब्रेक हो चुका है, देखते हैं। देखिए दोस्तों, सीरीज़ के थ्रू से कॉर्ड वायर कैसे चेक किया जाता है। ये 6 एम्पियर 3 पिन टॉप है। इसके तीनों कॉन्टैक्ट के ऊपर एक कॉन्टैक्ट पे L, दूसरे पर N और तीसरे पर E लिखा हुआ होता है। N फॉर लाइन, N फॉर न्यूट्रल और E फॉर अर्थिंग। सीरीज़ का एक वायर 3 पिन टॉप के L लिखे हुए कॉन्टैक्ट पर लगाकर दूसरे सिरे के रेड कलर के वायर को लगाकर चेक करेंगे। सीरीज़ बल्ब अगर ऑन होता है तो ये वायर चालू है। ऐसे ही तीनों कॉन्टैक्ट को, तीनों वायर को चेक करेंगे। कॉर्ड वायर में जो 3 वायर हैं, अगर एक भी ब्रेक है तो सीरीज़ के थ्रू से हमको पता चलेगा कि ये ब्रेक है। इस मिक्सर का कॉर्ड वायर ख़राब है तो हम ये कॉर्ड वायर भी नया डालते हैं। ध्यान रहे दोस्तों, अगर आपको मिक्सर का कॉर्ड वायर एक्सचेंज करना नहीं आता है तो आप इसको अच्छे से चेक कीजिए और आप वायर्स जहाँ से निकाल रहे हो वहीं पर आपको तीनों वायर कनेक्ट करना है। इस बात का ध्यान दीजिए। तीनों वायर को लग से क्रिम्पिंग करना है, प्रेस करके इसको लग्स बिठाना है। इंडिकेटर के वायरों को अच्छे से कनेक्ट करना है। ज़मीन अर्थिंग वाला जो ग्रीन कलर का वायर है, बॉडी के किसी भी जगह पर जहाँ पर उसका स्क्रू बिठाने के लिए होल दिया है वहाँ पर आपको फिट कर देना है। न्यूट्रल वाला ब्लैक वायर जो कॉर्ड वायर में है वो लोड स्विच के एक कॉन्टैक्ट में बैठेगा। कॉर्ड वायर का रेड वाला वायर मकड़ी जो स्विच है, स्पीड कंट्रोलर स्विच,
इसके बीच के टर्मिनल में बैठेगा। इसके साथ एक इंडिकेटर का भी एक वायर कनेक्ट होगा। इसको लग्स के साथ अच्छे से क्रिम्पिंग करके बिठाना है। और एक बार देखिए कि जो कॉर्ड वायर है हमारा, इसके अंदर 3 कलर के 3 वायर्स हैं, एक रेड, दूसरा ब्लैक, तीसरा ग्रीन। ब्लैक वायर लोड स्विच के एक कांटेक्ट में बैठेगा। इसके साथ इंडिकेटर का एक वायर भी बिठा देना है। दूसरा कॉर्ड वायर का रेड वाला वायर मकड़ी स्विच जो स्पीड कंट्रोलर स्विच है, इसके बीच के टर्मिनल में बैठेगा। इसके साथ भी इंडिकेटर का दूसरा वायर बैठेगा। ग्रीन कलर का जो वायर है ये ज़मीन अर्थिंग का वायर है। ये जो है बॉडी से टच होकर बैठेगा, जहाँ पर भी इसको स्क्रू फिटिंग की जगह दी हुई है उस जगह पर। ये हमने कॉर्ड वायर के टोटली वायर लगा दिए हैं। ये लोड स्विच को हम दोनों वायर कनेक्ट करते हैं। जो मिक्सर की मोटर में से एक वायर आया है वो लोड स्विच के एक कांटेक्ट में, और कॉर्ड वायर का एक वायर इसके कांटेक्ट में बिठाकर हम इसको पैक कर देते हैं। हमने इस मिक्सर का कॉर्ड वायर भी चेंज किया क्योंकि ये ब्रेक था, और ओवरलोड ट्रिपर स्विच भी चेंज कर दिया, ये भी ख़राब था, इसकी कंटिन्यूटी बंद थी। अब हम इसको वापस पैक कर देते हैं। इसके बाद हम इसको चेक करेंगे, चालू हो जाएगा। हमने इस वीडियो में आपको दोस्तों मिक्सर ग्राइंडर के अंदर जो मेजर नहीं बल्कि जो माइनर प्रॉब्लम होते हैं प्राइमरी लेवल पर, जो नॉर्मली प्रॉब्लम आते हैं, वो 2 होते हैं। एक तो कॉर्ड वायर ब्रेक होना, दूसरे ओवरलोड ट्रिपर स्विच ख़राब होना। अगर आपके पास ओवरलोड ट्रिपर स्विच नहीं है तो आप इसको डायरेक्ट करके भी चालू कर सकते हो। दोस्तों मिक्सर में और भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं, फॉल्ट्स होते हैं, तो हम आपको वो भी बताएंगे, वो भी उसके ताल्लुक़ से भी वीडियो बनाएंगे। जैसे कि आर्मेचर एक्सचेंज करना है, मिक्सर के मोटर के बुश बदलने हैं, उसके अलावा मिक्सर की फील्ड कॉइल की रिवाइंडिंग है, मिक्सर के कनेक्शंस हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये वीडियो कैसी लगी। देखिए दोस्तों, ये मिक्सर को हम चेक कर रहे हैं, ये चालू हो गया है। ये इसके तीनों स्पीड ऑन है। हम इसको सीरीज़ के थ्रू से चेक कर रहे हैं। ये देखिए मिक्सर चालू हो गया। तो दोस्तों हमारे चैनल को सहारा इलेक्ट्रिकल सर्विसेज के नाम से जो हमारा ये चैनल है, इसको बिल्कुल आप देर न करते हुए सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को लाइक करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।